अस्सलामुअलैकुम, मेरा नाम है ज़ियाम ज़फ़र और आज की वीडियो काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है क्योंकि इस वीडियो में मैं यहाँ पर एक पीसी बिल्ड करने जा रहा हूँ। गेमिंग पीसी ऑब्वियसली हम नहीं कह सकते, बजट इस वीडियो में काफ़ी ज़्यादा कम है। इस वीडियो में जस्ट मैं एक पीसी बिल्ड करने जा रहा हूँ और आपको गाइड करने वाला हूँ पूरा कि अगर आपका बजट 10,000 है तो आपको क्या कोई पीसी मिल सकता है, अगर आपको मिलेगा तो उसके स्पेसिफिकेशंस क्या होंगे, सब जानेंगे इस वीडियो में। और मुझे उम्मीद है कि आज की वीडियो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल साबित होगी। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर न्यू हो तो चैनल को सब्सक्राइब करो और साथ ही बने बेल आइकन को प्रेस करो। इसके अलावा आप मुझे इंस्टाग्राम पर फॉलो कर सकते हैं जिसकी लिंक डिस्क्रिप्शन में है, तो जल्दी जाओ बाइक को जाके वहां पे फॉलो करो। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की इस कमाल की वीडियो को। तो यार सबसे पहले क्वेश्चन उठता है कि मैं ये वीडियो क्यों बना रहा हूँ। एक्चुअली मैं ज़्यादा चाह नहीं रहा था कि मैं 10,000 रुपीज़ की बिल्ड की वीडियो बनाऊं। जिस तरह प्राइजेस ऊपर गई हैं, मुश्किल है कि 10,000 रुपीज़ में कोई पीसी बिल्ड मिले, जो कि मैं आगे जाके आपको एक्सप्लेन भी कर दूंगा। बट रिसेंटली मुझसे काफ़ी ज़्यादा इंस्टाग्राम पर लोग सवाल पूछ रहे थे कि 10,000 में कौन सा पीसी बिल्ड आएगा। हालांकि मैंने इस साल में एक वीडियो बनाई हुई है लेकिन वो वीडियो काफ़ी पुरानी है, तो उसके रेट्स में और आज के रेट्स में काफ़ी ज़्यादा फ़र्क है। तो इसी तरह मुझे इंस्टाग्राम में बच्चे ने बोला कि उसका बजट नहीं है और उसके फैमिली सपोर्ट नहीं करती गेमिंग वगैरह में, और वो एक पीसी बिल्ड करना चाहता है डिसेंट था जिसमें एटलीस्ट वो बेसिक टास्क कर दे और गेमिंग थोड़ी बहुत हो जाए, जो छोटे गेम्स होते हैं। तो मैंने उसको वहाँ पे भी गाइड किया और इसी चीज़ को मैं यहाँ पे इस वीडियो में भी एक्सप्लेन करने वाला हूँ। तो वीडियो में सबसे पहले यहाँ पर मैं आपके सामने कुछ चीज़ें डिस्कस कर लेता हूँ। लाइक अगर आपका 10K का बजट है तो आपको खुद भी पता होना चाहिए कि आपके पास किस टाइप का पीसी आएगा, आप उससे क्या एक्सपेक्टेशन लगा सकते हैं। बहुत से लोग होते हैं मुझसे अगर बिल्ड वगैरह पूछते हैं और जब मैं उनको बिल्ड बताता हूँ तो वो आगे से नाराज़ होते हैं कि भैया आपने स्पेसिफिकेशन सही नहीं बताएं। अब ऑब्वियसली जितना आपका बजट होगा मैं आपको उसी चीज़ के हवाले से गाइड करूंगा। और जिस तरह मैंने पास में 15K का बिल्ड बनाया था उसमें मैंने सब चीज़ एक्सप्लेन कर ली थी वीडियो में, वो वीडियो भी आप जाके देख सकते हो। तो मेरे मुताबिक अगर आप एक पीसी बिल्ड करना चाह रहे हैं तो कम से कम आपके पास 15,000 का बजट तो एटलीस्ट होना चाहिए, जो कि बिल्कुल मिनिमम है, जिससे आपको थोड़ी बहुत अच्छी गेमिंग मिलेगी। लेकिन बहुत सी रीजन होते हैं, कुछ लोग 15K से ऊपर एक्सपेक्ट नहीं कर सकते, ज़्यादा नहीं कर सकते, तो ऑब्वियसली उन्हीं के लिए वीडियो है। लेकिन फर्स्ट रिकमेंडेशन मेरे लिए हाईली रिकमेंड करूंगा कि आपके पास 15K का एटलीस्ट बजट होना चाहिए आज के दौर में। उससे भी थोड़ा सा बढ़ कह सकते हैं। 10K में मेरे ख्याल का कोई सही डिसेंट सा पीसी आने वाला है, जिस तरह मैं यहाँ पे एक्सप्लेन करने वाला हूँ। तो यहाँ पे सबसे पहले हम बात करते हैं अपने पीसी के स्पेसिफिकेशंस की। तो सबसे पहले यहाँ पर मैं आपके सामने एक चीज़ डिस्कस कर लेता हूँ। लाइक जो प्राइजेस हैं जानी बहुत ज़्यादा हाई हो गई हैं। किस तरह मैं एक्सप्लेन करूँ कि जो पीसी आपको पहले 7 से 8,000 में ईजिली मिल जाता था, सेम पीसी की प्राइस तकरीबन 10 से 11,000 रुपये हो चुकी है। तो उसी चीज़ को मद्देनजर रखते हुए मैं आज के स्पेसिफिकेशन आप लोगों को बता रहा हूँ। तो सबसे पहले यहाँ पे जो हम पीसी बिल्ड करेंगे 10K के मुताबिक, वो यहाँ पे मैं 2 करने वाला हूँ। जो पहला पीसी बिल्ड होगा वो मैं सबसे पहले यहाँ पे कर लेता हूँ। तो जो पहला पीसी बिल्ड होगा उसमें सीन ये है कि हम यहाँ पे जो प्रोसेसर यूज़ करेंगे वो Core 2 का होगा। Core 2 E8500 या E8400 आप यूज़ करेंगे। यहाँ पे जो आपका बोर्ड होगा वो साथ ही आपको प्री बिल्ड पीसी बाय करना तो साथ ही मिलेगा। रैम आपने यहाँ पे खुद कस्टमाइज करनी पड़ेगी। 4GB रैम इनफ है। DDR2 की मैं बात कर रहा हूँ, यहाँ पे DDR2 का पीसी आपने यूज़ करना है। 4GB आपने यहाँ पे रैम रखनी है। उसके अलावा हार्ड ड्राइव 250GB की रिकमेंड करता हूँ कि आप एटलीस्ट इतनी तो होनी चाहिए। इससे अगर आप बढ़ाएंगे तो ऑब्वियसली फिर बजट भी आपका बढ़ जाएगा। 250GB की एटलीस्ट आपकी हार्ड ड्राइव होनी चाहिए। पावर सप्लाई यार 250 वॉट या 300 वॉट की भी इनफ होगी, इससे ज़्यादा मेरे ख्याल के आपको लगानी पड़ेगी। और भी तो अगर ग्राफिक कार्ड पे आप दूसरा पे करेंगे तो ऑब्वियसली पावर सप्लाई चेंज करनी पड़ेगी, वरना 300 वॉट या 350 वॉट की भी मेरे मुताबिक इनफ है। जस्ट सिंपल केस होगा। और पीसी आपने यहाँ पे डेस्कटॉप में बाय करना है। इस बार हम कोई टावर शावर नहीं बाय कर रहे हैं भाई, बहुत सस्ते तूने ले लिए, अब तेरा बजट भी कम है तो आपको यहाँ पे डेस्कटॉप का पीसी बाय करना पड़ेगा। ऑब्वियसली कुछ रिस्ट्रिक्शन आ जाएगी, यहाँ पे कोई बड़ा ग्राफिक कार्ड नहीं पे करोगे आप। Core 2 में कौन सा तो ग्राफिक कार्ड पेड करेगा बड़ा यार, ऑब्वियसली आप ग्राफिक कार्ड को यहाँ पे बड़ा पेड कर नहीं सकते और आप करेंगे भी नहीं। तो मतलब अगर आप डेस्कटॉप में पीसी लेंगे तो आपको थोड़ा कम में मिल जाएगा। और इस पीसी की प्राइस आपको कम से कम भी 6 से 7,000 के दरमियान देखने को मिलेगी। मैं भी इससे और ऊपर चले जाए कोई गारंटी नहीं है, लेकिन इंशाल्लाह उम्मीद तो है कि 6-7,000 में आपको पीसी देखने को मिल जाएगा। और साथ में ग्राफिक्स कार्ड की अब बात करते हैं। ग्राफिक कार्ड का सीन ऑफ है जानी 3,000 में ग्राफिक कार्ड मार्केट में मेरा ख्याल कि कोई अभी देखने को मिल रहा है। जिस तरह क्रिटिकल सीन चल रहा है मार्केट पर, तो 3,000 में ग्राफिक कार्ड ढूंढना काफ़ी मुश्किल हो गया है। फर्स्ट क्वालिटी ये देना है कि अपने आपको कि आप OLX पे जाओ, एटलीस्ट आपको कोई 1GB GDDR3 ग्राफिक कार्ड मिल जाए, जैसे Quadro 600 हो गया। हालांकि Quadro 600 भी 4 से 5,000 में मिल जाए, लेकिन फिर भी आप ट्राई कर सकते हैं। OLX में बहुत से ग्राफिक कार्ड हैं यार, यहाँ पे नाम नहीं लग गया तो बहुत लंबी लिस्ट लगेगी। बस आपने एटलीस्ट 1GB GDDR3 ग्राफिक कार्ड बाय करना है। और HD 7450 भी इस कैटेगरी में आ सकता है, जो DDR3 वाले टाइप में आता है, आप उसको भी बाय कर सकते हैं। मतलब ग्राफिक की रेंज ज़्यादा है। GT 210 भी बाय कर सकते हैं आप इस रेंज में। हालांकि 210 DDR3 वाला वर्जन लेना भाई, DDR2 वाला बहुत बेकार है। तो यही हिसाब किताब चलता है यहाँ पे मार्केट में भाई। जो रेट्स हैं वो ग्राफिक कार्ड काफ़ी आई हैं, तो एक पर्टिकुलर ग्राफिक कार्ड बताना बहुत मुश्किल हो जाएगा। बस आपने एटलीस्ट 1GB DDR3 ग्राफिक कार्ड बाय करना है, ठीक है। 512 MB अगर आपको मिल जाए तो फिर आपकी किस्मत है कि ग्राफिक कार्ड की रेट अगर ज़्यादा ही है होंगे मार्केट में, तो आपका 512 MB वाला ही मिल सकता है। लेकिन एटलीस्ट आपके पास 1GB DDR3 का होना चाहिए। तो ये थी हमारी फर्स्ट बिल्ड। अगर
अगर इसके बेंचमार्क के बारे में बात करें तो यार ऑब्वियसली क्या बेंचमार्क सब कर सकते हो आप यार। एटलीस्ट ये होगा कि अगर आप GTA 5 प्ले करना चाहेंगे, लैग होगा लो पे लेकिन आप प्ले कर लेंगे। 720p रेजोल्यूशन नहीं होगी, उससे कम ही होगी, बस लैग के साथ गेम प्ले हो जाएगा तो आप प्ले कर लेंगे। एटलीस्ट CSGO ऐसे गेम्स आप विदाउट एनी लैग खेल लेंगे लोएस्ट सेटिंग पर, जितनी पॉसिबल लोएस्ट सेटिंग हो सकती है उस पर यही गेम्स आप एक्सपेक्ट कर सकते हैं। PUBG मोबाइल मेरे ख्याल चलेगा। PUBG मोबाइल के लिए एटलीस्ट आपके पास 2GB GDDR3 ग्राफिक कार्ड होना चाहिए उसको स्मूथली रन करने के लिए। 1GB पे रन तो हो जाता है लेकिन काफ़ी ज़्यादा इश्यूज़ करता है वो, और प्रोसेसर भी जैसे कि आपके पास कम है तो PUBG मोबाइल का सीन ऑफ है। फ्री फायर का मैं कुछ खेल नहीं सकता क्योंकि मैंने पर्सनली PC में कभी फ्री फायर को खेली नहीं है। हालांकि गेम छोटा है लेकिन सेम PUBG वाला सीन उसके साथ भी, तो मे भी आपको प्रॉब्लम हो सकती है। लेकिन जो ऑप्टिमाइज गेम है फुली जैसे CSGO GTA 5 उनको आप लोएस्ट पॉसिबल सेटिंग्स पर थोड़े बहुत लैग में खेल लेंगे। अब दूसरा PC जो यहाँ पे हम बिल्ड करने जा रहे हैं वो होगा Core 2 Quad का। अब Core 2 Quad में आप यूज़ करेंगे Core 2 Quad Q6600। सेम यहाँ पे रैम हम 4GB रखेंगे, 250GB की हार्ड ड्राइव रखेंगे और 300 वॉट की पावर सप्लाई सिंपल केसिंग के साथ प्री बिल्ड PC होगा। आपको अप्रॉक्सीमेटली 8000 तक का देखने को मिलेगा। और यहाँ पे आप कोशिश करना कि आप इसको डेस्कटॉप में बाय करें, आपको और कम में देखने को मिलेगा। और आप इसके साथ ग्राफिक कार्ड को भी पे कर सकते हैं 1GB GDDR3 का या 512 MB का, क्योंकि ऑब्वियसली बजट आपका कम है, आपको ज़्यादा एक्सपेक्ट तो नहीं कर सकते ना कि आपने किस तरह का PC बिल्ड करना है, यहाँ पे क्या क्या चीज़ें बाय करनी है, जो PC मिल रहा है आपने बाय कर देना। तीसरी बात जो मैं आपसे कहना चाह रहा हूँ, तीसरी बिल्ड जो मेरे मुताबिक बेस्ट रहेगी वो ये रहेगी कि आप OLX पे सर्च करो। OLX पे 10,000 रुपीज़ में अक्सर PC आए होते हैं जो कि Core 2 के साथ ही आपको मतलब 4GB रैम वगैरह ग्राफिक कार्ड थोड़ा अच्छा मिल जाएगा, आपको पूरा प्री बिल्ड PC देखने को मिल जाएगा। मतलब PC बना हुआ होगा, साथ में आपको ग्राफिक कार्ड भी दे देगा। 10,000 रुपीज़ में अगर आपके करीबी एरिया पे, अगर आप कराची में रहते हो, लाहौर में रहते हो, इस्लामाबाद में रहते हो, जहाँ पे भी रहते हो, आपने करीब के एरिया में देख सकते हो कि भाई यहाँ पे कौन से OLX पे PC बिक रहा है 10,000 रुपीज़ में, आप जाके वो भी इजीली बाय कर सकते हो। उससे आपको फ़ायदा ये होगा कि आपको चीज़ सही देखने को मिलेगी। अगर आप ट्रस्टेड सेलर से बाय करते हैं, बंदा ट्रस्टेड होना चाहिए, उससे अच्छी तरह चेक करके बाय करें। और 10,000 के PC का अगर आप चेक करके बाय करेंगे तो क्या बात है, लेकिन यही मसला ऑब्वियसली 10,000 रुपीज़ भी कम रकम नहीं होती अक्सर लोगों के लिए जो अफोर्ड नहीं कर सकते, और उन्हीं के लिए वीडियो है। तो आप यही सिस्टम कुछ कर सकते हैं और सेम यही तरीके आजमा के आप PC बाय कर सकते हैं। यही रिकमेंड करूँगा कि अगर आप OLX से ट्राई कर सकते हो तो गो फॉर इट यार। OLX से आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प हो सकती है अगर आप PC बाय करना चाह रहे हैं 10,000 रुपीज़ में। तो ये थी मेरे मुताबिक 3 बिल्ड जो कि आपको पाकिस्तानी मार्केट्स पर देखने को मिल सकती हैं। आप ऑनलाइन भी इसको OLX से बाय कर सकते हैं। यही 3 बिल्ड्स मैंने इस वीडियो में डिस्कस करी हैं और इंशाल्लाह ये वीडियो आखिरी वीडियो होने वाली है इस साल की 10,000 रुपीज़ के बिल्ड की, क्योंकि ऑब्वियसली दिन ब दिन लोगों का बजट इंक्रीज़ हो रहा है। कुछ तबका ऐसा है जो कि मिडिल क्लास से भी नीचे आता है या मिडिल क्लास कह सकते हैं, वो अफोर्ड नहीं कर सकते या अगर पैसे होते भी हैं तब भी नहीं बाय कर सकते क्योंकि फैमिली प्रॉब्लम्स होती है इनकी, कोई घर वाले अलाउ नहीं करते। तो उन्हीं के लिए वीडियो बनाई थी मैंने। फर्स्ट प्रायोरिटी अपने आपको ये देनी है कि भाई अगर आपने PC बाय करना है तो एटलीस्ट 15,000 रुपीज़ का बजट करो, और मेरी 15,000 वाली वीडियो देख सकते हो, उससे भी आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प हो जाएगी इस टॉपिक के रिलेटेड। वरना अगर आपने 10,000 में ही PC बाय करना है तो पहली प्रेफरेंस आपने OLX को देनी है। अगर वहाँ पे अवेलेबल नहीं है देनी आपको मार्केट की तरफ जाना पड़ेगा, और मार्केट में भी कोशिश करना कि अगर आप घर में कहीं भी कोई शॉप है आसपास तो वहीं से बाय कर लो। थोड़ा सा PC में 19-20 प्राइस का चेंजेस होगा, लेकिन फायदा ये होगा कि वहाँ पे आपको छोटा ग्राफिक कार्ड देखने को मिल जाएगा। मार्केट में छोटे ग्राफिक कार्ड ज़्यादातर लोग रखते नहीं है, नास प्लाजा वगैरह में इस तरह की प्लेसेस पर ज़्यादा छोटे ग्राफिक्स कार्ड हमें देखने को नहीं मिलते हैं। तो बस आज के लिए इतना ही। मुझे उम्मीद है कि आज की वीडियो से अभी काफ़ी ज़्यादा हेल्प हो चुकी होगी। अगर आपका बजट 10,000 रुपीज़ के दरमियान के आसपास था बिल्कुल, अगर आपको वीडियो से थोड़ी बहुत भी हेल्प हुई और वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक ज़रूर करना। इसके अलावा अगर आप चैनल पर न्यू हो तो चैनल को सब्सक्राइब करो और साथ ही बने बेल आइकन को माइनर समझ के चंबे कराओ और मतलब दबा दो। और इसके अलावा मुझे इंस्टाग्राम पर फॉलो कर सकते हैं आप, वहाँ पे बहुत ज़्यादा कुछ चीज़ें देखने को मिलेंगी। शैतान आपको फॉलो करने से रोकेगा लेकिन आपने शैतान को चमेटे मारनी है और मुझे फॉलो करना है। इसके अलावा बाकी सोशल साइट्स की लिंक भी डिस्क्रिप्शन में ज़रूर जाकर चेकआउट करना। तो मैं हाजिर हूँगा अपनी अगली वीडियो के साथ, तब तक के लिए अपना बहुत ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़, पीस आउट।